आप में से कई लोगों ने कीबोर्ड तो यूज़ किया ही होगा, और अगर नहीं भी किया है तो मोबाइल में टच कीबोर्ड तो होता ही है। तो चलिए इससे जुड़ा आपको एक फैक्ट बताता हूँ। वैसे किसी भी कीबोर्ड में 3 रो होती हैं, और जब भी आप कोई नाम या स्पेलिंग लिखते हैं तो आपको 3 रो में से कम 2 को यूज़ करना ही पड़ता है। लेकिन एक स्पेलिंग ऐसी भी है जो इस रूल को फॉलो नहीं करती। ये स्पेलिंग है टाइपराइटर। जब हम इस स्पेलिंग को लिखते हैं तो हमें इसके पूरे वर्ड कीबोर्ड की एक ही रो में मिल जाते हैं। वैसे अगर आपके पास भी कोई ऐसी स्पेलिंग हो तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। और ऐसी ही टेक से जुड़े फैक्ट वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।